अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करसा सारे ठीक ठाक हो सो अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ो ईमान में। हाँ जी दोस्तों, आए हुए जी डडियाल एक कम माशाल्लाह ब्यूटीफुल व्यू डडियाल सिटी चेक करो माशाल्लाह। पट्टी चौक और आए हैं आड़ है बल्कि एक कम है निका जा इंशाल्लाह वो मुकम्मल करी तो फिर असा जासा इंशाल्लाह पलाका। ठीक है जी, पलाका दसा कि क्यों जो फ्लड जरा आया वा ना बहुत ज़्यादा है वो मादिल असा की दसा सुनने च आया कि राती जनाब गुलपुर जड़े गेट है ना वो खोलने गुलपुर डेमै ने तो जिसने बिच मंगला डेम बहुत ज़्यादा तेज़ी आई भी है तो अस चलो जुला 10 मिनटा का रास्ता है तो तुसा कि जनाब दसा हूँ नज़र मारो इतों सारा फ्लड मंगला डेम से दाखिल होना पाया तो इंतहाई जनाब तेज़ सैलाब है। खास तरी तो वो उत्थे जियां विच सूआ पानी से नज़र रखना पाया उत्थे विच जनाब ये सारा दाखिल होना पाया क्योंकि उधरों ही पानी चढ़ावा है क्योंकि दरिया जेलम आई रहा उधरों तो जिसकी वजह तू जनाब पानी उधरा भी चढ़ावा है तो इधरों जाना पाया ये भी उसने भी शामिल होना पाया तो जो सूआ है ये सारा इसना है। ठीक है, बाकी व्यू चेक करो माशाल्लाह कितना खूबसूरत है। माशाल्लाह ये पार कुछ ग्रान हो इधर बनना वाली साइड वो बुन कोई आवाम शिकार वाले भी बैठे हुए अगली साइड वो सामने ये रोड जी आई रही है अपरों डडियाल वाले पासे तो ये जा रही है गया मीरपुर ब्लॉक ब्रिज वाले पासे। कैसा लगा व्यू अज? व्यू बहुत ज़बरदस्त व्यू तो है। ये जरा सैलाब आया वा आज कोटली नहीं सुबह नहीं खबर से एयर वाई पर भी काफ़ी ज़्यादा कोटली तो जरा फ्लड जरा है ना पूंछ वाला जरा गुलपुर वाला डेम खोलिया ने बहुत ज़्यादा आया तो लोगों की भी आख्या ने कि तुसा जड़े ने कोल जड़े आंड मतलब से नाल जितने ग्रान वो खाली कराए ने थे क्योंकि एहतियात जी जरूरी होनी जान तो बदी कोई चीज़ नहीं। हाँ जी दोस्तों, आई गए जी ब्लॉक ब्रिज पर मैं इतों भी तुसा थोड़ा जहा नज़ारा कराने है तो कुछ जरा फ्लड आई रहा जनाब इंतहाई तेज़ वो पारा जियां लगा वा बहुत ज़्यादा पानी आया जी जूनू बहुत ज़्यादा है। मच्छी भी खेनी भी है ठीक ठाक, मच्छी भी काफ़ी खेनी भी है उस जगह दाना खड़िया वो सामने क्योंकि पानी है गंदा दिसना उसकी भी कुछ भी नहीं। मच्छी बड़ी खेनी भी होता है वो सामने आखो आउन तक ही बस मौसम पानी साफ है यह गल है फिर कोई डोरा प्रोग्राम बनाने इत्थै ठीक है ना जी इंशाल्लाह जी कोशिश तो ये प्रोग्राम कदू ना बनाने पे ये कितने साल हो गए खाली है भाई और इस गले की माड़े समय 2 साल हो गए 2 साल की जे तू अचना पानी साफ है तो आने हमेशा इत्थे भी काफ़ी ग्रीनरी हैगी तो काफ़ी खूबसूरती विच इजाफा हो गया खास कर बूटियां दा। बाकी असां जुसा वो उपर ठीक है जी वो तो सही सारा कुछ दिसना। आओ फिर तुसां की भी दसने नालों नाल अज असां ये व्यू तक आए हैं यकीन करो बड़ा खूबसूरत सी। अज मैं वैसे जाना मैं एक और जगह भी ऐसी कंडोर वाली साइड वो कुत्ता जैसा इंशाल्लाह बाद ही दसा इंशाल्लाह। यह मौसम फिर कल परसों जियां बनसी अल्लाह ने घुमा क्योंकि बारिशां जाए नू तो असें बारिशां बदौलत ही है मौसम लभना तो फिर इंशाल्लाह उधर तुसें की दसा। बाकी जुल्ले उपर तो फिर इंशाल्लाह अल्लाह खैर करसी ते तुसें की ड्रोन क्लिप थोड़ी सी दसा। चक्खड़ भी काफ़ी है चलो तकने क्या बनना कुसा पासा तो लगसी। माशाल्लाह जी चेक करो व्यू इतों इलाका ब्रिज ना इतों से फ्लड दिसना सैलाब सारा।